छोटा सा बर्ड हिप्पो को भी भगा देता है। ये है टिटिहरी लैपोविंग। ये जमीन पर घोंसला बनाता है जहां इसके अंडे खुले में ही होते हैं। लेकिन जैसे ही कोई खतरा पास आता है, ये बर्ड डरता नहीं बल्कि जोर जोर से चिल्लाता है और तेजी से दौड़कर सामने वाले को चेज करता है। ये अपने दुश्मन का पीछा तब तक करता है जब तक वो उसकी टेरिटरी से बाहर ना चला जाए। और हैरानी की बात, ये अपने घोंसले को बचाने के लिए अपने से कई गुना बड़े जानवरों को भी भगा देता है। यानी ये छोटा बर्ड नहीं, पूरी सिक्योरिटी सिस्टम है।